दोस्तों आपने ट्रेन में तो कई बार सफ़र किया होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि एक ट्रेन में कितने पैसेंजर एक साथ ट्रेवल कर सकते हैं और एक ट्रेन की कीमत कितनी होती है? चलिए आज मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों ट्रेन में कितने पैसेंजर ट्रेवल कर सकते हैं ये तो एक ट्रेन पर डिपेंड करता है, क्योंकि कई ट्रेन छोटी होती है और कई ट्रेन बड़ी होती है। लेकिन एक एक्सप्रेस ट्रेन की बात करें तो उसमें लगभग 2000 पैसेंजर वो एक साथ ट्रेवल कर सकते हैं। लेकिन हमारे भारत में लोग ट्रेन की छतों पर बैठकर भी ट्रेवल करते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। तब ये आंकड़ा है वो 3000 के पार पहुंच जाता है। और दोस्तों एक एक्सप्रेस ट्रेन की कीमत है वो करीबन 17 करोड़ रुपए। अगर आपके पास 17 करोड़ रुपए हैं तो आप एक अच्छी खासी ट्रेन के मालिक हैं। तो इस बात पर एक लाइक तो बनता है। तू कौन होता है डिसाइड करने वाला? जो भी डिसाइड करूंगा मैं करूंगा।